हेलो बॉयज़ एंड गर्ल्स, वेलकम है हमारे न्यू मिनी ब्लॉग के अंदर। आज सबसे पहले अपने अपनी गायों को बाहर बांधा, छुटकियों और मंजूरा को। ये तो बाहर ही रहती है। उसके बाद यहाँ हमारे पास कूड़ेदान है नहीं, तो वो कूड़ा जलाना पड़ता है। उसके बाद मैंने जल्दी से गोवध काटा और भाई ये सनसेट देख लो कितना प्यारा लग रहा है। फिर भैंस को मैंने थोड़ी सी पपई खिलाई, एकदम ऑर्गेनिक पेड़ से तोड़ी हुई। यार दूसरी गायों को भी खिलाता पर वो खाती ही नहीं है पपई, बस हमारी भैंस ही खाती है, जिससे कि ये मीठा मीठा दूध दे। वैसे ही भैंस का दूध मीठा होता है और मीठा हो जाएगा। उसके बाद भाई सब थोड़ा उपवास का सामान लेना था, इसलिए वो लेने के लिए आया। और भाई 6:40 को आज सुबह सुबह उठे अपन। बाहर अभी तक सन भी नहीं निकला और सूर्य देवता भी बाहर निकलने वाले, तो कितना प्यारा लग रहा है भाई यार। सुबह सुबह मतलब जल्दी उठना है यार, तो सच्ची में बहुत अच्छी बात है। उसके बाद मैंने कुट्टी वुट्टी खत्म की और अपना ब्लॉग एंड किया। बाय बाय।